ये देखो बच्चों, कैंगारू। कैंगारू को हिंदी में कंगारू कहते हैं। यह तेजी से लंबी छलांग लगाकर दूर तक पहुंच सकता है और अपना संतुलन पूंछ से बनाए रखता है। ये देखो बच्चों, बेर। बेर को हिंदी में भालू कहते हैं। ये मीठा शहद खाना पसंद करता है और ताकतवर पंजों से पेड़ों पर चढ़ सकता है। ये देखो बच्चों, फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। इसके गुलाबी पंख इसकी खास पहचान है और यह अक्सर एक पैर पर खड़ा रहता है। ये देखो बच्चों, क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। यह पानी में बिना हिले डुले छिपकर शिकार का इंतजार करता है। ये देखो बच्चों, लेपर्ड। लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। यह ऊंचे पेड़ों पर चढ़कर शिकार को वहां सुरक्षित रखता है। ये देखो बच्चों, जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। यह अपनी लंबी जीभ से पत्तों को पकड़कर खाता है। ये देखो बच्चों, डियर। डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। ये तेज दौड़कर शिकारियों से बच निकलता है। ये देखो बच्चों, स्नेक। स्नेक को हिंदी में सांप कहते हैं। यह अपनी खाल समय समय पर बदलता है। ये देखो बच्चों, वुल्फ। वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। यह अपने झुंड के साथ मिलकर बड़े जानवरों का शिकार करता है। ये देखो बच्चों, पैंडा। पैंडा को हिंदी में पांडा कहते हैं। यह दिन में कई घंटे बांस खाने में बिताता है। ये देखो बच्चों, ज़ीब्रा। ज़ीब्रा को हिंदी में झेब्रा कहते हैं। यह अपनी धारियों के कारण झुंड में घुल-मिल कर शिकारियों को भ्रमित कर देता है। ये देखो बच्चों, फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। ये रात में शिकार करने के लिए बाहर निकलती है। ये देखो बच्चों, आवल। आवल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये अंधेरे में भी साफ देख सकता है। ये देखो बच्चों, हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस को हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। यह अपना ज्यादातर समय पानी में बिताकर ठंडा रहता है। ये देखो बच्चों, लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। यह अपने क्षेत्र में घुसपैठ करने वालों को गर्जना से चेतावनी देता है। ये देखो बच्चों, पॉर्क्यूपाइन। पॉर्क्यूपाइन को हिंदी में साही कहते हैं। इसके नुकीले कांटे इसे दुश्मनों से बचाते हैं। ये देखो बच्चों, राइनोसरस। राइनोसरस को हिंदी में गैंडा कहते हैं। ये कीचड़ में लौटकर अपनी त्वचा को ठंडा रखता है। ये देखो बच्चों, ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। यह ऊंचाई से नीचे झपट्टा मारकर शिकार पकड़ लेता है। ये देखो बच्चों, एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। यह अपनी सूंड से भारी चीजें उठा सकता है और पानी पी सकता है। ये देखो बच्चों, डॉल्फिन। डॉल्फिन को हिंदी में डॉल्फिन कहते हैं। यह समुद्र में कूदते खेलते हुए आवाज से एक दूसरे से बात करती है। बच्चों, जंगल में रहने वाले जंगली जानवर प्रकृति के असली रक्षक हैं, जो हमारे पर्यावरण का संतुलन बनाए रखते हैं।